जय हिंद साथियों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज की इस क्लास में। साथियों, ये जो बायोलॉजी की क्लास है इसमें हम लोग टॉपिक देखने वाले हैं कोश का विभाजन। इसमें साथियों हमने टॉप 25 क्वेश्चंस को लिया है जो कि रेलवे एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो साथियों, इस क्लास को बिना स्किप किए हुए शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। लास्ट में साथियों हम आपको एक क्वेश्चन देंगे जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में करना होगा। साथियों, हम लोग जो है क्वेश्चंस के साथ में जितने भी महत्वपूर्ण फैक्ट्स बनते हैं उनको भी हम लोग देखेंगे जो कि एग्जाम में आ सकते हैं। ठीक है, तो इसलिए साथियों इस क्लास को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन साथियों यहाँ पर पूछा गया है, मधुमक्खी के डंक का इलाज करने के लिए किसके घोल का उपयोग किया जाता है? बताइए साथियों इसका राइट आंसर क्या होगा। साथियों, आप लोगों को अगर किसी भी क्वेश्चन का आंसर आता हो तो उसको जो है कमेंट बॉक्स में बताया करिए, जिससे कि आपको जो है क्वेश्चंस वो अच्छे से याद हो जाएगा। तो साथियों बताइए इसका आंसर क्या होगा। मधुमक्खी के डंक का इलाज करने के लिए जो है किसके घोल का उपयोग किया जाता है? तो बेकिंग सोडा का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों इसका राइट आंसर आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, जो मधुमक्खी होती है जब वो डंक मार देती है या जब काट लेती है तो क्या होता है, उसमें साथियों जो बेकिंग सोडा का जो घोल है उसका उपयोग किया जाता है जिससे कि सूजन नहीं आती है। ठीक है, आइए देखते हैं कुछ इसमें पॉइंट जो दिए हैं इनको देख लेते हैं। एपीकल्चर में मधुमक्खी पालन का अध्ययन किया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि मधुमक्खी पालन का जो अध्ययन है उसे क्या कहते हैं, तो दोस्तों याद रखिएगा एपीकल्चर उसको कहा जाता है। ठीक है, इसके बाद आप लोग याद रखिएगा खाने का सोडा का जो रासायनिक नाम है अगर आपसे पूछा जाए तो वो है सोडियम बाई कार्बोनेट। खाने का सोडा का जो अणुसूत्र होता है NaSCO2 होता है दोस्तों, ये याद रखिएगा। और इसका उपयोग अग्निशामक यंत्र में, बेकरी उद्योग में और प्रतिकारक के रूप में जो है इसका उपयोग किया जाता है। धोवन सोडा की बात की जाए दोस्तों तो इसका रासायनिक नाम होता है सोडियम कार्बोनेट। और धोवन सोडा का जो अणुसूत्र होता है Na2CO3.10H2O होता है। सिरका में दोस्तों एस्टिक अम्ल पाया जाता है और नींबू के रस में साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। दोस्तों यहाँ से जो ये पॉइंट है इनको याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि सिरके में जो है कौन सा अम्ल पाया जाता है तो एस्टिक अम्ल पाया जाता है। नींबू में दोस्तों पूछा जाए कौन सा अम्ल पाया जाता है तो साथियों यहाँ से आप लोग आंसर लगा सकते हैं कि नींबू में दोस्तों साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। पूछा गया है इसमें कि कार्क सेल में मौजूद एक रसायन है जो उनमें गैसों और पानी के प्रवेश को रोकता है। बताइए इसका आंसर क्या होगा। दोस्तों हमने जो है इस टॉपिक से टॉप 25 क्वेश्चंस को लिया है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं, ये बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो इनको जो है अच्छे से एक बार जरूर देखिएगा। बताइए साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। ऑप्शन है क्यूटीन, सैफरेनिन, सुबेरिन या काइटिन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सुबेरिन साथियों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए देख लेते हैं क्या है इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट, कुछ दिए हुए हैं इसमें जो कि एग्जाम में आ सकते हैं। साथियों यहाँ पर याद रखिएगा कि कार्क कैम्बियन द्वारा बाहर की ओर कार्क का निर्माण होता है। परिपक्व होने पर यह मृत हो जाती है, इसमें वायु भर जाती है। बोतलों में लगाया जाने वाला कार्क साथियों इसका उत्तम उदाहरण है। ये जो है क्यूरकस सुबर नामक पौधे से प्राप्त होता है और कवक की कोशिका भित्ति दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए तो वो काइटिन की बनी होती है। ये दोस्तों जो है यहाँ से ये पॉइंट आप लोग याद रखिएगा कि कवक की जो कोशिका भित्ति होती है वो काइटिन की बनी होती है। ठीक है, तो ये आप लोग यहाँ से पॉइंट याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो साथियों अगला क्वेश्चन है, प्रोटीन की जानकारी प्रदान करने वाले डीएनए के भाग को कहा जाता है। बताइए इसका आंसर क्या होगा कि प्रोटीन की जानकारी प्रदान करने वाले डीएनए के भाग को कहा जाता है। ऑप्शन है क्रोमोजोम, नाभिक, केंद्रक या जीन। तो साथियों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जीन। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आप लोग याद रखिएगा, क्या हो जाएगा, जीन दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसको आप लोग याद कर लीजिए। आइए देखते हैं इसमें क्या दिए हुए हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। साथियों इसमें डीएनए का अगर आपसे पूछा जाए कि डीएनए जो है का वह छोटा खंड जिसमें आनुवंशिक कूट निहित होता है उसे क्या कहते हैं साथियों, तो आप लोग आंसर लगाइएगा, जीन कहते हैं। डीएनए में डीऑक्सी राइबो शुगर होता है। जीन का शब्द जो है, जीन शब्द का प्रयोग
सर्वप्रथम जोहान्स ने 1909 में किया था और गुणसूत्र में पाए जाने वाले आनुवांशिक पदार्थ को जीनोम कहते हैं और प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में हिस्टोन प्रोटीन नहीं पाया जाता। दोस्तों ये पॉइंट आप लोग इंपॉर्टेंट कर लीजिए, इसको आप लोग नोट कर लीजिए कि जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं इसमें हिस्टोन प्रोटीन नहीं पाया जाता है। यूकैरियोटिक कोशिकाओं में डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन के संयुक्त होने से बनी क्रोमैटिन तथा इसके अलावा केंद्रिका होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग को समझ में आ गया होगा कि दोस्तों जो प्रोकैरियोटिक कोशिका है इसमें हिस्टोन प्रोटीन नहीं पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो साथियों अगला क्वेश्चन है, पूछा गया है इसमें कि प्रोटीन संश्लेषण में क्षार इवेंट से एक का निर्माण होता है। बताइए कि दोस्तों जो प्रोटीन संश्लेषण में जो है क्षार इवेंट से किसका निर्माण होता है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा mRNA का निर्माण होता है दोस्तों। तो आप लोग याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आइए देखते हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स क्या दिए हुए हैं इसमें। आरएनए का पूरा नाम अगर आपसे पूछा जाए तो राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है दोस्तों, और राइबोसोम में आरएनए तथा प्रोटीन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? आरएनए तथा प्रोटीन पाया जाता है। नोट कर लीजिए इसको, राइबोसोम में दोस्तों आरएनए तथा प्रोटीन पाया जाता है और राइबोसोम प्रोटीन का उत्पादन स्थल है। राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। ये भी साथियों इंपॉर्टेंट कर लीजिए कि राइबोसोम को क्या कहा जाता है दोस्तों, तो इसको जो है प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। स्तनी के लाल रुधिर में राइबोसोम नहीं पाया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए किसमें जो है राइबोसोम नहीं पाया जाता है, तो याद रखिएगा स्तनी के जो लाल रुधिर कण होते हैं दोस्तों इसमें जो है राइबोसोम नहीं पाया जाता है, क्योंकि लाल रुधिर कण जो है द्वारा प्रोटीन संश्लेषण नहीं होता है। गाल्जी काय को कोशिका के अणुओं का यातायात प्रबंधक भी कह सकते हैं। तो इसलिए दोस्तों याद रखिएगा जो गाल्जी काय है इसको कोशिका के अणुओं का यातायात जो प्रबंधक कहा जाता है। ठीक है, तो ये पॉइंट जो है आप लोग यहाँ से याद कर लीजिए। अगला प्रश्न है साथियों, पूछा गया है इसमें कि कणों की गतिज ऊर्जा किसमें अधिकतम होती है, बताइए। सही इसका आंसर क्या हो जाएगा कि जो कणों की गतिज ऊर्जा है वो किसमें अधिकतम होती है। ऑप्शन है प्लाज्मा, द्रवों, ठोसों या गैसों में। तो साथियों जो कणों की जो गतिज ऊर्जा है वो अधिकतम होती है प्लाज्मा में। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों इसका राइट आंसर आप लोग याद रखिएगा। यह उच्च तापमान पर पाए जाने वाली अवस्था है। कौन सी अवस्था? जो प्लाज्मा अवस्था है। किसी गैस की गतिज ऊर्जा तापमान का समानुपाती होता है और प्लाज्मा अवस्था में पदार्थ आयन के रूप में रहते हैं। ये भी आप लोग याद रखिएगा कि जो प्लाज्मा अवस्था होती है दोस्तों इसमें जो पदार्थ हैं वो आयन के रूप में रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 6 है। इसमें साथियों पूछा गया है कि किसमें पतली कोशिका भित्ति के साथ अपेक्षाकृत अवशिष्ट कोशिकाएं होती हैं। बताइए कि किसमें जो है पतली कोशिका भित्ति के साथ जो है अपेक्षाकृत अवशिष्ट कोशिकाएं होती हैं। आंसर हो जाएगा साथियों पेरेनकाइमा में। ठीक है, ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा पेरेनकाइमा। ठीक है दोस्तों, जो पेरेनकाइमा होता है इसमें पतली कोशिका भित्ति के साथ जो है अपेक्षाकृत अवशिष्ट कोशिकाएं होती हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। इसमें साथियों आपको क्या याद करना है? साथियों यहाँ पर ध्यान देने की बात यह है जो पेरेनकाइमा ऊतक है इसके सेलों को जो है जीवित, गोलाकार, अंडाकार एवं बहुभुजीय या अनियमित आकार की होती है। तो साथियों जो पेरेनकाइमा ऊतक की जो सेल हैं ये कैसे होते हैं? जीवित होते हैं, गोलाकार होते हैं, अंडाकार होते हैं, बहुभुजीय या अनियमित आकार की होती हैं। और इस ऊतक की कोशिका में सघन कोशाद्रव्य एवं एक केंद्रक पाया जाता है। पेरेनकाइमा ऊतक नए पत्ते, जड़ एवं पत्तियों के एपिडर्मिस और कार्टेक्स में पाया जाता है और कोलेनकाइमा ऊतक विशेष कर जो है तने के एपिडर्मिस के नीचे पर्णवृंत, पुष्पवृत्त और पुष्पावली वृंत पर पाया जाता है। ये ऊतक जड़ों में नहीं पाया जाता है। कौन सा ऊतक? तो दोस्तों कोलेनकाइमा ऊतक है ये जड़ों में नहीं पाया जाता। स्क्लेरेनकाइमा दोस्तों जो ऊतक है इसकी सेलों में दोस्तों ये जो है क्या होता है? मृत होता है, लंबी होती है, संकरी होती है तथा दोनों सिरों पर नुकीली होती हैं। तो ठीक है, तो ये जो है आप लोग याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि जो
पेरेन्काइमा ऊतक है, इसका आकार कैसा होता है? तो दोस्तों ये जो है इनको सेल होते हैं, जीवित सेल होते हैं, गोलाकार, अंडाकार और बहुभुजीय या अनियमित आकार की होती हैं। ठीक है। इसके बाद अगर आपसे पूछा जाए कि जो पेरेन्काइमा है दोस्तों, ये जो है ये कहाँ पर पाया जाता है? तो ये पत्ते, जड़ एवं पत्तियों के एपिडर्मिस और कार्टेक्स में पाया जाता है। अगर दोस्तों यहीं पर पूछा जाए कि जो स्क्लेरेन्काइमा है ये ऊतक जो है कहाँ पाया जाता है और किस प्रकार का ऊतक है? तो ये मृत ऊतक है। लंबी जो है इसकी कोशिका होती है, सकरी होती है तथा दोनों सिरों पर ये नुकीली होती है। ठीक है, तो ये आप लोग यहाँ से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की साथियों बात की जाए तो अगला क्वेश्चन है, पूछा गया है इसमें कि पादप कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? बताइए। अगर आप लोगों ने इसकी जो पहली क्लास थी उसको देखा होगा तो आप लोग साथियों इसका आंसर बता सकते हैं कि जो पादप कोशिका भित्ति है वो किससे बनी होती है। तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों, जो पादप की कोशिका भित्ति होती है वो सेलुलोज और पेक्टिन की बनी होती है। तो साथियों ये आप लोग इसका राइट आंसर लगाइएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर वहीं पर साथियों कवक काइटिन की बात की जाए तो साथियों जो कवक की कोशिका भित्ति होती है वो काइटिन की बनी होती है। ठीक है, तो ये आप लोग साथियों याद रखिएगा। यहाँ पर पूछा गया है पादप की कोशिका भित्ति, तो साथियों आप लोग इसका आंसर लगाइएगा, ऑप्शन नंबर डी सेलुलोज और पेक्टिन की ये बनी होती है। ठीक है, आइए देखते हैं दोस्तों यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है इसका। तो यहाँ पर साथियों बात की जाती है कि जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर याद रखिएगा कि जो प्रोकैरियोटिक कोशिका का कोशिका भित्ति प्रोटीन तथा कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है। ठीक है साथियों, जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं वो एक बहुकोशिकीय नहीं होती हैं, वो एक कोशिकीय होती हैं। ठीक है, और साथियों जो यूकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं ये बहुकोशिकीय होती हैं। ठीक है, तो यहाँ से आप लोग ये भी याद रखिएगा। और साथियों अगर आपसे पूछा जाए कि जो यूकैरियोटिक कोशिका की जो भित्ति है वो किसकी बनी होती है, तब साथियों आप लोग याद रखिएगा वो जो है सेलुलोज की बनी होती है। यूकैरियोटिक सेल का प्रकाश संश्लेषण क्लोरोप्लास्ट में होता है और कवक की दोस्तों कोशिका भित्ति काइटिन से बनी होती है। ठीक है, तो यहाँ पर साथियों ये जो दोनों पॉइंट हैं इनको आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। जो प्रोकैरियोटिक कोशिका है इसकी कोशिका भित्ति प्रोटीन तथा कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है, और दोस्तों जो यूकैरियोटिक कोशिका है इसकी कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन साथियों यहाँ पर देखते हैं। इसमें साथियों ये पूछा गया है, अगला क्वेश्चन है, अस्थि कोशिकाएं एक हार्ड मैट्रिक्स में अंतः स्थापित होती हैं जो बना होता है। बताइए वो किसका बना होता है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो इसका साथियों राइट आंसर क्या होगा, इसका जो जवाब है आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी और पी। ठीक है, तो ये दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी दोस्तों इसका राइट आंसर आप लोग याद रखिएगा। आइए साथियों यहाँ पर देख लेते हैं क्या है साथियों यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। यहाँ पर साथियों बताया गया है कि अस्थि एक ठोस, कठोर एवं मजबूत संयोजी ऊतक है। ये मैट्रिक्स की बनी होती है। किसकी बनी होती है दोस्तों? जो अस्थि होती है ये मैट्रिक्स की बनी होती है, और इसमें मैट्रिक्स में कैल्शियम और मैग्नीशियम के लवण पाए जाते हैं। परिस्थितिक के द्वारा लिगामेंट, टेंडेंस तथा दूसरी मांसपेशियां जुड़ी होती हैं, और लाल अस्थि मज्जा केवल स्तनधारियों में पाई जाती है। ये दोस्तों पॉइंट इंपॉर्टेंट कर लीजिए कि लाल जो अस्थि मज्जा होती है वो किस में पाई जाती है, तो दोस्तों ये जो है केवल स्तनधारियों में पाई जाती है। ठीक है, तो जो लाल अस्थि मज्जा है वो दोस्तों केवल स्तनधारियों में ही पाई जाती है। ये पॉइंट आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन साथियों देखते हैं। पूछा गया है इसमें कि सूत्री विभाजन के बीच किस अवस्था में गुणसूत्र विपरीत ध्रुवों की ओर गति करते हैं। बताइए आंसर क्या होगा इसका, कि सूत्री विभाजन के बीच जो है किस अवस्था में गुणसूत्र जो है विपरीत ध्रुवों की ओर गति करते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी एनाफेज। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, आइए देखते हैं इसमें क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। साथियों यहाँ पर यह भी बताया गया है कि जो प्रोफेज है, प्रोफेज कोशिका में विभाजन की शुरुआत इसी अवस्था से होती है। किस अवस्था से? एनाफेज अवस्था से। क्रोमैटिन जाल छोटे एवं मोटे होकर गुणसूत्र बनाता है। मेटाफेज दोस्तों जो होता है ये तुर्क धागे का निर्माण पूर्ण होता है, और इस विभाजन में लगभग 1 घंटा लगता है। किसमें? तो मेटाफेज में। साथियों जो टेलोफेज होता है यह जो है
प्रोफेज का उल्टा होता है और केंद्रक एवं केंद्रिका स्पष्ट हो जाता है। क्रोमोसोम दोस्तों पतले हो जाते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर है स्पाइंडल फाइबर जो होता है ना दोस्तों, ये जो है नष्ट हो जाता है एवं एक जो है एक मदर सेल से दो डॉटर सेल का निर्माण होता है। ठीक है, तो ये साथियों यहाँ से जितने पॉइंट हैं इनको आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, यहाँ से जो है क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों यहाँ पर पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से सूत्र विभाजन की सबसे लंबी जो स्टेज है वो कौन सी है। बताइए कि सूत्र विभाजन के साथियों जो सबसे लंबी स्टेज है वो कौन सी है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो दोस्तों जो सूत्र विभाजन है इसकी सबसे लंबी स्टेज जो है उसका नाम है प्रोफेज। क्या है? प्रोफेज दोस्तों सबसे लंबी स्टेज है। ऑप्शन नंबर इसका ए इसका करेक्ट आंसर आप लोग याद रखिएगा। और दोस्तों यहाँ पर जो पॉइंट है याद करने के लिए वो भी आप लोग देख लीजिए। समसूत्री विभाजन की सबसे छोटी अवस्था दोस्तों पूछी जाए तो वो है एनाफेज। ठीक है, सबसे लंबी अवस्था क्या है सूत्र विभाजन की? तो प्रोफेज है। और अगर आपसे वहीं पर पूछा जाए कि जो समसूत्री विभाजन है इसकी सबसे छोटी अवस्था कौन सी है तो वो है एनाफेज। समसूत्री विभाजन के फलस्वरूप जीवों में वृद्धि तथा विकास होता है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ से जो पॉइंट है इनको भी आप लोग याद रखिएगा। अगला साथियों क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 11 है। क्या कहा गया है कि मियोसिस के किस स्टेज पर गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है। बताइए जो दोस्तों मियोसिस है इसके किस स्टेज पर जो है गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है। तो इसका साथियों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एनाफेज फर्स्ट। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आप लोग याद रखिएगा। अगर दोस्तों बात की जाए मियोसिस की तो मियोसिस विभाजन के फलस्वरूप जो है मेल में स्पर्म तथा फीमेल में ओवम का निर्माण होता है। और साथियों जो मियोसिस है इसको रिडक्शन डिवीजन भी कहते हैं। तो साथियों इसलिए जो है आप लोग यहाँ पर ये पॉइंट याद रखिएगा कि जो मियोसिस है ये किस स्टेज पर गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है, तो एनाफेज फर्स्ट में। ठीक है, इसके साथ साथ दोस्तों आप लोग ये भी पॉइंट याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों है, इसमें पूछा गया है कि उपापचय की दृष्टि में निम्नलिखित में से किस अवस्था की कोशिका ज्यादा सक्रिय होती है। बताइए इसका आंसर क्या होगा कि उपापचय की दृष्टि से निम्नलिखित में से किस अवस्था की कोशिका ज्यादा सक्रिय होती है। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रोफेज। ठीक है, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो प्रोफेज दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आप लोग याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो साथियों अगला क्वेश्चन है, शरीर में लगी चोट की मरम्मत के लिए किस प्रकार के सेल विभाजन का प्रयोग किया जाता है। बताइए इसका आंसर क्या होगा कि शरीर में जब चोट लगती है तो इसकी मरम्मत के लिए किस प्रकार के सेल विभाजन का प्रयोग किया जाता है। तो साथियों इसका आंसर हो जाएगा जब शरीर में चोट लगती है तो साथियों इसकी मरम्मत के लिए किस प्रकार के सेल का विभाजन जो है प्रयोग किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा साथियों, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केवल समसूत्री। साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर दोस्तों ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए साथियों देख लेते हैं यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पर साथियों याद करने के लिए कौन सा पॉइंट इंपॉर्टेंट है तो आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि जो समसूत्री विभाजन है इसकी खोज किसने किया था या किसने देखा था, साथियों वाल्थेयर फ्लेमिंग ने 1879 ईस्वी में जंतु सेल में इसको ये देखा था। किसने? तो वाल्थेयर फ्लेमिंग ने समसूत्री विभाजन को 1879 ईस्वी में जंतु सेल में देखा था। और दोस्तों यह विभाजन कायिक कोशिका में होता है। किसमें होता है? दोस्तों जो समसूत्री विभाजन होता है यह कायिक कोशिका में होता है। समसूत्री विभाजन के 5 चरण होते हैं। पहला है दोस्तों अंतरावस्था, दूसरा है पूर्वावस्था, तीसरा है दोस्तों मध्यावस्था, चौथा है पार्श्वावस्था और पांचवा है अत्यंतावस्था। ठीक है दोस्तों, तो ये जो है इसकी 5 अवस्थाएं हैं। समसूत्री विभाजन दोस्तों ये 5 चरण में होता है। साथियों ये भी एक पॉइंट आप लोग यहाँ से याद रखिएगा कि एक जनन कोशिका से 2 संतति सेल का निर्माण होता है। ठीक है, तो ये पॉइंट आप लोग यहाँ पर याद कर लेना कि एक जनन कोशिका से 2 संतति सेल का निर्माण होता है। साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से शरीर विज्ञान एवं चिकित्सा की वह कौन सी शाखा है जो पुरुषों के विशिष्ट रोगों एवं स्थितियों से संबंधित है।
बताइए कि शारीरिक विज्ञान एवं चिकित्सा जो है कि वह कौन सी शाखा है जो पुरुषों के विशिष्ट रोगों एवं स्थितियों से संबंधित है। इसका आंसर हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर ए। कौन सा दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर दोस्तों इसका ए राइट आंसर हो जाएगा एंड्रोलॉजी। ठीक है, ये याद रखिएगा कि साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा एंड्रोलॉजी। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आप लोग याद रखिएगा। आइए साथियों देखते हैं इसका इंपॉर्टेंट फैक्ट्स क्या है इसमें। तो साथियों यहाँ पर जो है बताया गया है जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर याद करना कि अगर आपसे पूछा जाए कि शरीर की आंतरिक संरचना से दोस्तों इस जो विज्ञान की शाखा है ये किससे संबंधित है, तो एनाटॉमी। साथियों जो एनाटॉमी है ये विज्ञान की जो शाखा है ये शरीर की आंतरिक संरचना से संबंधित है। एंथ्रोपोलॉजी की बात की जाए दोस्तों तो ये मानव शास्त्र का अध्ययन से संबंधित है। एस्ट्रियोलॉजी से बात की जाए दोस्तों तो ये जो है ज्योतिष शास्त्र से संबंधित है। इकोलॉजी दोस्तों पर्यावरण का अध्ययन से संबंधित है। एंटोमोलॉजी दोस्तों कीट पतंगों का अध्ययन से संबंधित है। जेनेटोलॉजी ये जो है वृद्धावस्था से संबंधित है। और दोस्तों जो सेरोलॉजी है ये जो है छिपकलियों के अध्ययन से संबंधित है। तो दोस्तों ये जो 6-7 पॉइंट दिए हैं ये आप लोग अच्छे से याद कर लेना, क्योंकि साथियों ये जो है सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, एग्जाम में साथियों इससे जो है आपको क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा, इसलिए दोस्तों एक बार इसको जो है फिर से याद कर लेना। आइए देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न क्या है। साथियों यहाँ पर जो अगले प्रश्न की बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा हिस्सा मानव त्वचा का सबसे बाहरी हिस्सा होता है। बताइए इनमें से दोस्तों कौन सा हिस्सा जो है मानव त्वचा का सबसे बाहरी हिस्सा होता है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो बताइए साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों जो मानव त्वचा का सबसे बाहरी हिस्सा होता है उसका नाम है एपिडर्मिस। ऑप्शन नंबर ए साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए देख लेते हैं। त्वचा शरीर को सुरक्षा और संवेदनशील स्पर्श करने हेतु बनाता है। त्वचा में पाई जाने वाली तेलीय ग्रंथियां दोस्तों सीबम का स्रावण करती हैं और त्वचा के श्वेत ग्रंथियों से पसीने का श्रवण होता है। ठीक है, तो ये दोस्तों आप लोग पॉइंट आप लोग इनको भी ध्यान रखिएगा। देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन क्या है। पूछा गया है इसमें मियोसिस के लिए कौन सा कथन जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि मियोसिस के लिए कौन सा कथन सही है। बताइए जो मियोसिस के लिए कौन सा कथन सही है। साथियों जो है इसका आंसर हो जाएगा मियोसिस फर्स्ट अर्धसूत्री विभाजन है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कि मियोसिस के लिए कौन सा कथन सही है। तो दोस्तों जो मियोसिस होता है ये फर्स्ट जो है ये अर्धसूत्री विभाजन करता है, और दोस्तों अगर मियोसिस सेकंड की बात की जाए तो ये समसूत्री विभाजन है। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा दोस्तों। मियोसिस फर्स्ट है ये अर्धसूत्री विभाजन है, और जो मियोसिस सेकंड है वो जो है समसूत्री विभाजन है। ठीक है, तो ये जो है आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूत्री विभाजन के चरण का नाम बताएं जिसके दौरान विभाजित सेल के गुणसूत्र मध्य रेखा पर स्थित होते हैं। बताइए जो सूत्री विभाजन है दोस्तों इसके चरण का नाम बताइए जिसके दौरान विभाजित सेल के गुणसूत्र जो है मध्य रेखा पर स्थित होते हैं। ऑप्शन है दोस्तों एनाफेज, टेलोफेज, मेटाफेज या प्रोफेज। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मेटाफेज, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों इसका राइट आंसर आप लोग याद रखिएगा। आइए देखते हैं साथियों यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखते हैं कोशिका विभाजन को सर्वप्रथम 1855 ईस्वी में विरचौ ने देखा था। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यहाँ से दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताइए जो कोशिका विभाजन है इसको जो है सर्वप्रथम जो है 1855 में किसने देखा था। तो साथियों आप लोग यहाँ पर आंसर याद रखिएगा विरचौ ने देखा था। कोशिका विभाजन दोस्तों 3 प्रकार से होता है, असूत्री विभाजन, समसूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन। असूत्री विभाजन दोस्तों अविकसित सेलों में होता है। समसूत्री विभाजन जो होता है दोस्तों ये कायिक कोशिका में होता है, और अर्धसूत्री विभाजन जो दोस्तों जो है ये जनन सेलों में होता है। ठीक है, समसूत्री विभाजन दोस्तों ये 5 चरणों में बांटा गया है, अंतरावस्था, पूर्वावस्था, मध्यावस्था, पार्श्वावस्था और अंत्यावस्था। ठीक है दोस्तों, तो जो समसूत्री विभाजन है इसको 5 चरणों में बांटा गया है, तो इसके जो चरण है आप लोग ये ध्यान रखिएगा। अगर दोस्तों आपसे पूछा जाए कि जो असूत्री विभाजन है ये जो है
किन सेलों में होता है, तो अविकसित सेलों में होता है। समसूत्री विभाजन दोस्तों विजय जो है ये जो है कायिक सेलों में होता है, और जो अर्धसूत्री विभाजन है ये है जो है जनन सेलों में होता है। ठीक है, तो साथियों ये जो पॉइंट है आप लोग इनको याद रखिएगा। आगे साथियों देखते हैं, अगला प्रश्न है, पूछा गया है इसमें कि निम्नलिखित में से अर्धसूत्रण साथियों इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से अर्धसूत्रण के लिए कौन सा कथन सत्य नहीं है। बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा कि अर्धसूत्रण के लिए दोस्तों कौन सा कथन असत्य है। साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अर्धसूत्रण के परिणाम स्वरूप दोस्तों परिणामी कोषों में गुणसूत्रों की संख्या 2 गुनी हो जाती है। ये क्वेश्चन गलत है। ठीक है, इसमें पूछा गया सॉरी ये कथन गलत है। ऑप्शन नंबर दोस्तों इसका बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आइए साथियों यहाँ से देख लेते हैं क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है यहाँ पर। तो साथियों यहाँ पर जो याद करने वाला पॉइंट है, तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देखिएगा कि जो अर्धसूत्री कोशिका होती है ये विभाजन की खोज, अर्धसूत्री कोशिका विभाजन की खोज सर्वप्रथम ऑस्कर हर्टविग ने की थी 1876 में समुद्री आर्चिन के अंडे में। इसका दोस्तों नामकरण की बात की जाए तो अर्धसूत्री फार्मर तथा मूरे ने 1905 में किया था। ठीक है, तो यहाँ पर साथियों यहाँ पर आप लोग 2 पॉइंट याद रखिएगा कि अर्धसूत्री जो कोशिका विभाजन है इसकी खोज सबसे पहले किसने किया था, तो ऑस्कर हर्टविग ने किया था। और दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि इसका नामकरण है अर्धसूत्री ये किसने किया था, तो फार्मर तथा मूरे ने 1905 ईस्वी में इसका नामकरण किया था। इस प्रकार का जो कोशिका विभाजन है केवल जनन कोशिकाओं में होता है, और इस कोशिका विभाजन के द्वारा जंतुओं में कोशिका तथा अंडाणु एवं पादपों में नर तथा मादा युग्मक बनते हैं, जिसमें दोस्तों गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है। अर्धसूत्री विभाजन में 2 विभाजन होते हैं, एक होता है विषम रूपी विभाजन जिसको बोलते हैं हास विभाजन, और दूसरा होता है दोस्तों समसूत्री विभाजन। ठीक है, तो ये दोस्तों आप लोग याद रखिएगा कि जो अर्धसूत्री विभाजन होता है ये 2 प्रकार का होता है, एक होता है विषम रूपी और दूसरा होता है समरूपी। ठीक है, अगला क्वेश्चन साथियों पूछा गया है यहाँ पर, क्वेश्चन है कि कोशिका विभाजन से संबंधित है। बताइए कि क्या जो है जो कोशिका विभाजन से संबंधित है, तो साथियों इसका आंसर हो जाएगा साइटोकाइनिन। दोस्तों ये जो है कोशिका विभाजन से संबंधित है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी साथियों यहाँ पर आप लोग राइट आंसर याद रखिएगा कि साइटोकाइनिन ये जो है दोस्तों कोशिका विभाजन से संबंधित है। ठीक है, आइए देखते हैं साथियों इसमें जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं इसको देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि जो साइटोकाइनिन है ये ऑक्सिन की उपस्थिति में कोशिका विभाजन और विकास में मदद करता है। ठीक है, किसकी उपस्थिति में, दोस्तों जो ऑक्सिन होता है तो ऑक्सिन की उपस्थिति में कोशिका विभाजन और विकास में मदद करता है। और साइटोकाइनिन की खोज पूछा जाए दोस्तों तो मिलर ने किया था। कब किया था, तो 1955 ईस्वी में किया था। ये साथियों पॉइंट आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा कि साइटोकाइन की खोज किसने किया था, मिलर ने किया था। अगर पूछा जाए कब किया था तो 1955 में किया था। इसका दोस्तों जो नामकरण है ये किया था लिथाम ने। किसने किया था, लिथाम ने। और दोस्तों यह जो है जीर्णता को रोकता है, यह आरएनए एवं प्रोटीन बनाने में सहायक है। ऑक्सिन का निर्माण पौधे के ऊपरी हिस्से जड़ों के शीर्ष तथा कली में होता है। ठीक है, ये दोस्तों पॉइंट जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको आप लोग ध्यान रखिएगा। बात कर लेते हैं साथियों अगले प्रश्न की। तो साथियों इसमें अगला प्रश्न पूछा गया है कि कोशिका की खोज किसने किया था। बताइए साथियों आसान प्रश्न है ये, इसका आंसर आप लोग सभी लोगों को देना है। और साथियों ये जो है इसका आंसर आप लोग सही वाला बता सकते हैं। तो बताइए साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों जो है यहाँ पर पूछा गया है कोशिका की खोज किसने किया था, इसका आंसर हो जाएगा रॉबर्ट हुक ने किया था। किसने किया था, रॉबर्ट हुक ने किया था। ऑप्शन नंबर बी साथियों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अगला प्रश्न है केंद्रक और कोशिका झिल्ली के बीच मौजूद जेली जैसे पदार्थों को क्या कहा जाता है। बताइए केंद्रक और कोशिका झिल्ली के बीच मौजूद जेली जैसे पदार्थ को क्या कहा जाता है। साथियों जो केंद्रक और कोशिका झिल्ली के बीच मौजूद जो जेली जैसा पदार्थ होता है इसको कहते हैं कोशिका द्रव्य। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्या कहा जाता है दोस्तों इसको, तो कोशिका द्रव्य कहा जाता है। ठीक है, तो आइए यहाँ पर देखते हैं क्या इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं यहाँ पर, और जो क्वेश्चन है ये भी देख लेते हैं यहाँ पर। साथियों यहाँ पर बताया गया है कि जो कोशिका जीवों के आधारभूत संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई है। ठीक है, ये पॉइंट आप लोग पहले तो याद रखिएगा कि कोशिका क्या है। तो कोशिका दोस्तों जीवों की आधारभूत संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई है,
और दोस्तों यह एक विशिष्ट परागम्य कला से घिरी रहती है तथा प्रायः इसमें स्वजनन की क्षमता होती है। कोशिका की संरचना कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव्य तथा केंद्रक से मिलकर के होती है, जिन्हें कोशिकांग कहते हैं। कोशिका द्रव्य एक जेली जैसा पदार्थ होता है जो कोशिका झिल्ली एवं केंद्रक के बीच पाया जाता है। दोस्तों जो कोशिका द्रव्य है इसमें अनेक कार्बनिक तथा अकार्बनिक पदार्थ होते हैं। कोशिका के अन्य संघटक अथवा कोशिकांग कोशिका द्रव में ही पाए जाते हैं। ठीक है, तो आप लोग साथियों यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि दोस्तों जो है ये कोशिका जो है कोशिका जो द्रव्य है ये क्या है। ये दोस्तों एक जेली जैसा पदार्थ होता है। ठीक है, आइए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न क्या है। पूछा गया है कि केंद्रक और कोशिका झिल्ली के बीच भरे हुए जेली जैसे पदार्थ को क्या कहा जाता है। हमने इसका अभी आंसर बताया है, बताइए क्या कहा जाता है। दोस्तों इसको बोलते हैं साइटोप्लाज्म। ठीक है, तो ये भी साथियों ऑप्शन आ सकता है, लेकिन आप लोग याद रखिएगा कोशिका द्रव्य साथियों, ये चाहे तो बोले चाहे तो साइटोप्लाज्म बोले, एक ही नाम है दोस्तों। ठीक है, तो आप लोग इसमें कंफ्यूज नहीं होइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों। ऑप्शन नंबर साथियों इसका डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर साथियों 23। इसमें साथियों पूछा गया है कि साइटोप्लाज्म एक जेली जैसा द्रव होता है जो डैश में मौजूद होता है। बताइए साथियों, ऐसे इस तरह से साथियों घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए साथियों हमने इस तरह के क्वेश्चन इसमें लिए हुए हैं। बताइए साथियों इसका आंसर क्या हो जाएगा। जो साइटोप्लाज्म है एक जेली जैसा पदार्थ है, ये किसमें मौजूद होता है, तो आंसर हो जाएगा केंद्रक और कोशिका झिल्ली के बीच में। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी दोस्तों इसका राइट आंसर आप लोग याद रखिएगा कि जो ये द्रव होता है कोशिका द्रव, ये केंद्रक और कोशिका झिल्ली के बीच में मौजूद होता है। ठीक है, आगे साथियों देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। पानी की कमी के कारण कोशिका के संकुचित होकर कोशिका भित्ति से अलग होने की जो प्रक्रिया होती है इसको क्या कहा जाता है। बताइए इसका आंसर क्या होगा। कि जो पानी होता है दोस्तों, पानी की कमी के कारण कोशिका के संकुचित होकर कोशिका भित्ति से अलग होने की जो प्रक्रिया है इसको क्या कहा जाता है। आंसर हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर डी प्लाज्मोलिसिस साथियों इसको कहा जाता है। जीव द्रव्य कुंचन दोस्तों इसका राइट आंसर आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहां पर साथियों पूछा गया है अगला प्रश्न है कि डैश को कोशिका के पावर हाउस के रूप में जाना जाता है। ये साथियों बहुत ही आसान प्रश्न है, इसको हमने कई बार इसको बताया हुआ है कि डैश को कोशिका के पावर हाउस के रूप में जाना जाता है। किसको जो है कोशिका के पावर हाउस के रूप में जाना जाता है साथियों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी माइटोकॉन्ड्रिया को दोस्तों कोशिका के पावर हाउस के रूप में जाना जाता है। तो ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी दोस्तों इसका आप लोग राइट आंसर याद रखिएगा। साथियों आइए देख लेते हैं आज का प्रश्न क्या है आप सभी के लिए, और दोस्तों इसका जो आप लोग आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। पूछा गया है कि कोशिका का वह बाह्यतम आवरण कौन सा है जो कोशिका के अवयवों को उसके बाह्य वातावरण से अलग करता है। तो साथियों यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं प्लाज्मा झिल्ली, कोशिकांग, स्नायु कोशिका या चिकनी पेशी कोशिका। तो साथियों इसका जो राइट आंसर है आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और अगर आपको क्लास पसंद आई हो तो इसको लाइक कर दीजिए और दोस्तों अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। ठीक है, और अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और जो बेल आइकन है उसको प्रेस करिए जिससे कि आने वाली क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। ठीक है, तो साथियों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।